दोस्तों, क्या आप ऐसे पक्षी के बारे में जानते हैं जो अपने साथी के वियोग में अपना प्राण त्याग देता है? जी हाँ, इस पक्षी का नाम सारस है। सारस दुनिया का सबसे लंबा उड़ने वाला पक्षी है, जिसकी लंबाई 152 सेंटीमीटर से 156 सेंटीमीटर होता है और इसके पंखों का फैलाव 240 सेंटीमीटर होता है। इसके पंख का रंग भूरा होता है। इसके सिर और गर्दन का ऊपरी हिस्सा लाल और इसके पैर हल्के लाल रंग के होते हैं। इसका वजन 7 से 8 किलोग्राम तक होता है। सारस उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है।